सूचना प्राप्त हुई थी कि आसनबनी जोड़ा पोखर के पास 2-3 व्यक्तियों के द्वारा वो कोरेक्स के समकक्ष करके वो कफ सिरप जो है ऑनरेक्स करके कोई ले जा रहा है सिरप, और उसका मार्केटिंग कर रहा है, बिक्री कर रहा है, व्यापारी कर रहा है। इसी सूचना पर पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशानुसार एक टीम गठित की गई। औषधि निरीक्षक जो हैं गोड्डा के, उनके साथ में, और हमारे अभी जो सब इंस्पेक्टर राजीव रंजन कुमार, सब इंस्पेक्टर सुभाष, एएसआई सलीम खान और पुलिस बल के साथ जो है उसकी छापामारी की गई। छापामारी के क्रम में आसनबनी में जोड़ा पोखर के पास जो है जब यहाँ पर चेकिंग लगाया गया तो वहाँ पर एक बाइक से 2 लड़के जा रहे थे, और जब उसकी तलाशी ली गई तो उसमें जो है उनके पास जो है ओनरेक्स करके जो है कफ सिरप, जो कोरेक्स का जो है सब्स्टिट्यूट कहा जाए, समकक्ष है, जो कानूनी रूप से अवैध है, उसको आप नहीं रख सकते हैं। उसके पास न कोई स्टोरेज करने का या दवा बिक्री करने का कोई लाइसेंस भी उसके पास नहीं था, उसके द्वारा प्रस्तुत नहीं किया गया, ना कोई संतोषप्रद जवाब दिया गया। तो ऐसी स्थिति में ये सारे सामान जो है उसको जब्त किया गया। 66 शीशी जो है वो ऑनरेक्स को जब्त किया गया है, और दोनों व्यक्ति को उसको हिरासत में लिया गया। पूछताछ के बाद उसने अपना स्वीकारोक्ति बयान में इसका स्वीकार भी किया, जहाँ इसका गलत ढंग से इसका व्यापार करते थे, और इसके व्यापार होने से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनमें जो है ये गलत सेवन का जो है, नशा पान का सेवन करने से जो है एक गलत मैसेज आ रहा है, बच्चों पर दुष्प्रभाव पड़ रहा है। इसलिए उस संबंध में उनको पकड़ करके एक नगर थाना में कांड दर्ज किया गया है युक्ति संगत धाराओं में, और दोनों अभियुक्तों को न्यायिक हिरासत में भेजा जा रहा है। कैसे, कहाँ के रहने वाले हैं दोनों? ये दोनों आसनबनी के ही हैं, गोड्डा के रहने वाले हैं, और एक आसनबनी का है, एक पत्थरगामा का रहने वाला है। उसको पकड़ोगे ना, पूरा क्लियर नहीं बता रहा किस से खड़ा है तो बताएगा कैसे? हो गया, ले जाइए। दोनों एक ही जगह से, एक ही दुकान में काम करता है, हैं? हाथ में किससे ले रहा है? उसको पकड़ोगे ना, पूरा क्लियर नहीं बता रहा किस से खड़ा है तो